अगर आपके पास भी टोयोटा करोला गाड़ी है 1.3 या 1.68, यही इशू है कि एसी ट्रिप हो जाता है। जैसे ये भाई मेरे पास है, कंप्रेसर चेक करवाएं, ये देख लें जेन्युइन कंप्रेसर लगा हुआ है, जेन्युइन कंप्रेसर। इस कंप्रेसर का सिर्फ हमने ये सेंसर चेंज किया और गाड़ी का मसला हल किया। अब इसकी कूलिंग भी चेक करवा देते हैं, ये चेक कर लें। खड़ी गाड़ी पे 7 पॉइंट, खड़ी गाड़ी पे एसी ट्रिप भी हो रहा है, चल भी रहा है। और इस भाई की गाड़ी का कंप्रेसर पहले ही चेंज हो गया, ये चेक करें, ये देख रहे हैं। इस गाड़ी को ड्यूट कंप्रेसर लगा हुआ है और इधर चेक करवाएं, और इसने कार्बन भी छोड़ा हुआ है। अगर आपके पास भी प्लीज़ कोई भी टोयोटा करोला गाड़ी है, एसी का इशू है कि एसी खड़ी गाड़ी पे नहीं चलता या एसी ट्रिप हो जाता है, उस दौरान आपने अपनी गाड़ी का कंप्रेसर आल्ट्रेशन नहीं करवाना, चेंज नहीं करवाना। अगर आप जेन्युइन काम करवाएंगे वो सबसे बेस्ट है। अगर आप भी करवाना चाहते हैं तो गूगल में सर्च करें आफाक कार एसी, आएँ और अपनी गाड़ी का मसला हल करवाएँ।